अरे भाई मीना राहुल क्या कर रहे हैं भाई? अरे यार लाइक करा यार, सुन लो यार। अरे मीना घर अरे यार, बनाने में लाइक थोड़ा करना टाइम please, लगता है, लाइक लेकिन कर। कोई बात नहीं, मैं अभी अरे बनाता हूँ। यार, क्या तू सच लाइक में करना। राहुल? फिर चलो शुरू हो अरे जाओ। भाई सबसे देख पहले सकते हो मैं आप, इन मेरा बांसों को भाई राहुल अच्छे ने से तो फाड़ दांत से लेता बांस हूँ। जिसके फाड़ दिया बाद इन सभी यार। बांसों में छोटे अरे छोटे राहुल छेद तू कर क्या कर कर अच्छे से रहेगा इनको कुछ? बांध देता हूँ। इतना कर अब देने बना के क्या बाद रहे इस हो घास वाली भाई? चादर को यहाँ पर अब अच्छे लगता से है भाई बिछा आप किस देता चीज हूँ का और घर इसके बना रहे हो ऊपर से इस यार। पटरी को रखने चलो के बाद देखते हैं घर भाई को आप भी फिट कितना कर सुंदर देता हूँ। घर जिसके बना बाद इन पाते हो सभी यार। खरगोशों को यहाँ पर उतारने के चलो बाद इस देखते हैं टोपी भाई को राहुल घर जी, के लाइक ऊपर करियो। रख देता हूँ। तो अरे चलो यार, मैं देखो मीना लाइक को भी बुला सब्सक्राइब सब लेता हूँ। कर दो मीना जल्दी यार। अरे हाँ राहुल हेलो रुको, भाई, अभी हमारे राहुल आती ने हूँ। लाइक चलो करना चाहिए, जल्दी से प्लीज मैं लाइक अपने घर को भी सब्सक्राइब कर ले दो चलती चैनल हूँ। को। अरे वहाँ कितने अच्छे भाई से कितना खरगोश बैठे सुंदर हुए घर हैं। अरे बना हाँ दिया मीना यार देखे ना, राहुल और सभी मीना लोग ने वीडियो तो। को लाइक